Hi guys, what is up? And today we are going to be unboxing a lot of things. So let's get into the video. तो आज बहुत सारी चीज़ें अनबॉक्स करनी है एंड वन बाय वन सब चीज़ों को अनबॉक्स करेंगे। अगर आपको मेरा कंटेंट पसंद आता है तो डोंट फॉरगेट टू हिट द सब्सक्राइब बटन। आई मेक अमेजिंग वीडियोस फॉर यू गाइस। इस अनबॉक्सिंग के बाद जो फॉलो अप वीडियोस होंगे उसको देखने के लिए डू सब्सक्राइब एंड हिट द बेल आइकन सो दैट जब भी मेरे वीडियोस आए यू गेट टू नो as soon as possible. Let's start with the first one. सबसे पहले we're going to be unboxing this. I think you can guess ये किस चीज़ के लिए है। जो लोग ने guess कर लिया very good, जो लोग नहीं guess कर पाए wait for the other things that come up. Then next ये है okay, SD card. So this is a 128 GB SD card. देखते हैं लोग गैस कर पाए हैं कि नहीं अब तक। Okay, next is this. I wonder where I'm going with this. अब तक गैस नहीं कर पाए, अब तो गैस कर लो। चलो एनीवेज मूविंग अहेड। बहुत सारे लोग जो देखते हैं मेरे चैनल को उन्होंने बोला मुझे कि व्हाई नॉट मेक अ अनबॉक्सिंग वीडियो जिसमें मैं सिर्फ चीज़ें अनबॉक्स कर रहा हूँ। बाय द वे ये चीज़ें ना पिछले एक हफ्ते से आए जा रही है एंड मैं सब चीज़ों को कलेक्ट कर रहा हूँ पेशेंटली। वैसे मेरे को तो कब से इच्छा था अनबॉक्स करने का सारी चीज़ें, बट नहीं किया मैंने, वेट किया। सो ये बैटरी है इस कैमरा का। ये देखो कंडीशन, देखो इसका, लुक एट इट। वाह, ये थोड़ा सा बड़ा पैकेज है। थोड़ा क्या, काफ़ी बड़ा है। तो इसको खोलते हैं। वाह, वेल अब तक तो आपको पता चल ही गया होगा वेयर आई एम गोइंग विद द अनबॉक्सिंग, द फाइनल अनबॉक्सिंग। तो ये लास्ट चीज़ है आज के अनबॉक्सिंग में। वेट फॉर इट। तो चलो ओके, फाड़ ही दिया मैंने। नाइस केस, सी इस केस में आता है एंड वेरी नाइस। एंड ये है टाइप सी केबल, बैटरी, एक माउंट विथ 3M का टेप। ओके, दिस इज द एक्चुअल GoPro माउंट एंड उसका स्क्रू एंड द कैमरा इटसेल्फ। सोचा नहीं था इतना बड़ा होगा, बट इट्स क्वाइट बिग। ये काफ़ी ज़्यादा हार्ड केस है। यहाँ पे कुछ यूज़र मैनुअल है। अच्छा, यहाँ पे ये भी है, दे टेल यू कि कैसे यूज़ करना है। आई डोंट थिंक सो मैं इसको कभी भी पढ़ने वाला हूँ। ओके, सो बैटरी डालते हैं। ओके, ये सिर्फ कैमरा के लिए।
सा इसको पुश करने का, फिर ये ऐसा निकलता है। हाँ, चलो इसको सेटअप करते हैं, फिर आपको मिलता हूँ। तो ये केस में डालने का कोशिश करते हैं इसको। काफ़ी ज़्यादा बड़ा केस है। ये कवर है, ये केस है, ये इसका दरवाज़ा है। तो बैटरी डोर निकाल के डालना पड़ेगा। ओ निकल गया, सो इजी। और इसके साथ गोल्ड शू माउंट भी है, तो माइक वगैरह कुछ भी माउंट करना है तो इसके साथ कर सकते हैं। ये भी 2 माउंट के साथ ओके। ये इसका ट्राइपॉड का माउंट। GoPro कुछ इस तरह से इसमें जाएगा। इसमें हर एक इंच पे एक दिया है टाइट करने के लिए। ओके, इसको यहाँ से ढीला करना है, फिर यहाँ पे एक बटन है, उससे इसको कंट्रोल करना है, और बटन जब हो जाए तब इसको टाइट कर देना है। सी हाउ कूल। ये इसके अंदर ऐसे, ये इसके अंदर एक ट्राइपॉड छुपा के रखा है, जो निकालना है, फिर इस तरह से अंदर सब ऐसे डाल देना है। ये बन गया ट्राइपॉड। I won't say this is the best quality that I have ever seen, but ठीक ठाक है। प्लास्टिक का बना हुआ है, प्लास्टिक है बट ठीक है, इट इज़ नॉट दैट बैड। ये जो केस है इसके ऊपर ये फिट हो जाता है साइड से। अगर आपको कभी इसके ऊपर फिल्टर लगाना तो आप आसानी से अपना फिल्टर लगा सकते हैं। आपको GoPro के लेंस को बचाने के लिए दे हैव आल्सो गिवन अ लेंस कैप। You can put the cap and your GoPro lens will always be safe. और ये जो कोल्ड शू है वो ऐसे निकल भी सकता है। So that is it from my side guys। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो लाइक कर दीजिए। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।